दोस्तों मैं मनीष शर्मा आपसे का स्वागत करता हूं गैजेट टीवी चैनल पे। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Realme बर्ड्स 2 की, जो कि हमने ऑनलाइन ख़रीदा है और इसकी हमने जो गिव अवे भी रखी है। तो वीडियो को जो विदाउट ब्रेक शुरू करते हैं। दोस्तों ये है Realme बर्ड्स 2 और ये है इसका डब्बा। इसकी हम करेंगे अनबॉक्सिंग और साथ ही साथ इसका करेंगे हम गिव अवे। तो दोस्तों यहाँ पर डब्बे पर लिखा हुआ है Realme और इसके पीछे इसकी स्पेसिफिकेशन लिखी गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है 12.2 mm का बेस बूस्ट ड्राइवर है, मल्टी इन मैग्नेटिक्स है, मतलब इसमें जो है मैग्नेटिक्स देखने को मिलेगा और साथ ही इसमें देखने को मिलता है डुअल एंटिक ट्विंग केबल। तो देखते हैं केबल कैसी होगी और साथ ही इसमें देखने को मिलेगा केबल ऑर्गेनाइज़र। और दोस्तों ये स्पेसिफिकेशन है इसका और यहाँ पे जो है हमें जो है देखने को मिलता है Realme की ही माइक ही हमने ब्लैक कलर में ख़रीदी है और साइड में जो है Realme ही लिखा गया है। तो इसकी हम जो है अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं और मैं आया हूँ अभी ब्रेक में। मेरा जो ऑफिस टाइम चल रहा है बट मैं ब्रेक में जो है आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। बस दोस्तों इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं कि इसमें क्या, इसमें जो हमें दोस्तों एक्स्ट्रा बर्ड्स देखने को मिलते हैं और इसको हम खोल के देखते हैं। हमें एक्स्ट्रा बर्ड्स जो है देखने को मिलते हैं, काफ़ी सारे हैं, छोटे छोटे भी हैं इसमें जो है आपको देखने को मिलेंगे और जो है बड़े बड़े भी। एक कान के हिसाब से, जिसके कान में छोटे एयरफोन आते हैं उसके लिए छोटे एयरफोन है इसमें। और इसके अलावा में जो है यूज़र गाइड भी देखने को मिलता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये कुछ इस कदर है जिसमें, जो कि दोस्तों मेरे हिसाब से ये वेस्ट ही है, कोई बहुत कम लोग इसको पढ़ते होंगे। ठीक है, आपको जो इसकी जो है आवाज़ भी आ रही होगी। दोस्तों काफ़ी प्यारा लग रहा है ये जो है अप बटन, ये है डाउन बटन, इससे जो आप कॉल पिक और जो है गाने को रोक सकते हैं। और दोस्तों जो केबल की क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। इसमें जो है क्लॉथ का भी यूज़ किया गया है, ये जो है प्लास्टिक नहीं है। और 3.5 mm की जो है जैक देखने को मिलती है इसमें। और साथ ही में दोस्तों इसमें जो हमें Realme की जो ब्रांड की आपको दिख रही होगी, Realme के ब्रांड का जो सिंबल इसमें जो दिख रहा है। ये जो ब्लैक और येलो कलर काफ़ी जो है बढ़िया लग रहा है। देखने की कितना लंबा है ये, तो दोस्तों काफ़ी लंबा है और साथ ही साथ में ये देखने को मिलता है जिससे कि आप जो इसको लपेट सकते हैं। तो दोस्तों करते हैं, इसको लगाते हैं फ़ोन में और सुनते हैं इसके साउंड को। दोस्तों मैं पर्सनली बताऊं तो ये जो है इसका काफ़ी बढ़िया लग रहा है मुझे। और आप बता सकते हैं कमेंट करके कि आपको जो है इस लीड की क्या चीज़ अच्छी लग रही है। काफ़ी अच्छी आवाज़ आ रही है, इसका जो बेस है दोस्तों काफ़ी तगड़ा है और इस रेंज में जो दोस्तों काफ़ी तगड़ा एयरफोन है ये। और मैं रिकमेंड करूँगा जैसे आप इस फ़ोन को एयरफोन को खरीदें। इसकी जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और गिव अवे के रूल भी जो है डिस्क्रिप्शन में ही है। दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताएँ।